બિલ નોટિફિકેશન આઇકોન ઓન કરો જેથી આગળના દરેક નવા વિડિયોની નોટિફિકેશન તમારા મોબાઈલની સ્ક્રીન પર મળી શકે તો ચાલો વિદ્યાર્થી મિત્રો શરૂ કરીએ ધોરણ નવ વિષય છે હિન્દી તેમાં દ્વિતીય સત્રમાં પાઠ પંદરા પાઠનું નામ છે દાજ્યું સ્વાધ્યાય તેનો પહેલો પ્રશ્ન છે સહી વિકલ્પ જુનકર ઉત્તર લીખીએ પ્રશ્ન નો પહેલો પ્રશ્ન મદન કાગ ગાવ કિસ પહાડી ક્ષેત્ર મેં થા તો જવાબમાં આવશે ઓપ્શન ડ અલમોડા बीजो प्रश्न कहानी के अंत में नए ग्राहक हेमंत को मदन ने अपना नाम क्या बताया तो जवाब माउस से ऑप्शन क बोय ત્યાર પછી प्रश्न नंबर बी निम्नलिखित प्रश्नों के एक-एक वाक्य में उत्तर दीजिए पहला प्रश्न छे मदन का गांव किस पहाड़ी क्षेत्र में था जवाब मदन का गांव अल्मोड़ा के पहाड़ी क्षेत्र में था बीजो प्रश्न नए ग्राहक हेमंत को मदन ने अपना नाम क्या बताया जवाब नए ग्राहक हेमंत को मदन ने अपना नाम बोय बताया। ત્યાર પછી ત્રીજો પ્રશ્ન જગદીશ બાબુ કે વ્યવહાર સે મદન કો चोट ક્યો लगी? જવાબ: જગદીશ બાબુ કે વ્યવહાર સે મદન કો चोट पहुंची क्योंकि अपने प्रति उसके अपनत्व पर प्रहार किया था। ત્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર 3. निम्नलिखित प्रश्नों के सविस्तार उत्तर दीजिए। પેલો પ્રશ્ન છે જગદીશ બાબુ કો પહેલે પહેલે નયે શહેર આકર કેસા લગતા થા? જવાબ: जगदीश बाबू अपने गांव से बहुत दूर के शहर में आए थे वे अकेले थे यहाँ का वातावरण उनके गांव के वातावरण से बिल्कुल भिन्न था गांव में यहाँ के चौक जैसी चहल पहल नहीं थी वहाँ के फेके जैसा शोरगुल नहीं था उन्हें लगता था जैसे वे अपने पन की सीमा से बहुत दूर आ गए है इस तरह जगदीश बाबू को पहले पहले नए शहर में आकर बहुत अकेलापन लगता था त्यार पछी बीजो प्रश्न प्रारंभ में जगदीश बाबू का व्यवहार मदन के प्रति कैसा था जवाब कैफे कैफे में मदन से परिचय परिचय होने पर जगदीश बाबू इस नए शहर में अपना अकेलापन भूल गए थे दो चार दिनों में मदन उन्हें दाजियों का कर, कर पुकारता और वे भी उसे स्नेह से पेश आते उन दोनों में मौसम संबंधी बातें होती मदन उनसे उनके कम खाने की शिकायत करता मदन को वे अपने दादियों जैसे ही लगते थे इस तरह प्रारंभ में जगदीश बाबू का मदन के प्रति व्यवहार बहुत पूर्ण और अपनत्व से भरा था त्रीजों प्रश्न जगदीश बाबू ने मदन को दादियों कहने पर क्यों डांटा जवाब आरंभ में मदन को अपने क्षेत्र का लड़का समझकर कर जगदीश बाबू को बहुत अच्छा लगा था वह उन्हें दाजियों कहकर संबोधित करता था लेकिन आखिरकार मदन कैफे का एक बॉय था जबकि जगदीश बाबू मध्यम वर्ग के एक प्रतिष्ठित व्यक्ति थे मदन कैफे में सबके सामने उन्हें कहता था यह जगदीश बाबू को पसंद नहीं आया इससे उनकी प्रतिष्ठा को धक्का पहुंचता था इसीलिए उन्होंने दाचियो कहने पर मदन को डांटा चौथो प्रश्न दाजी कहानी में बाल मन की संवेदना का मार्मिक चित्रण हुआ है समझाइए तो चलो जो आने का मुख्य पात्र मदन नौ दस वर्ष का बाल कैफ़े में आए बाबू से परिचय होने पर उसे बहुत खुशी हुई थी वे उसके गांव के पड़ोसी गांव के थे जहां बड़े भाई को दाचियो कहते कोमल कोमलमन के मदन को ऐसा लगता था जैसे उसे उसका बड़ा भाई ही मिल गया है मिल गया हो दोनों के संबंध में बड़ी निकटता आ गई थी लेकिन एक दिन दाचियों कहने पर जगदीश बाबू उसे डांटा तो उसके कोमल मन पर गहरी चोट लगी जिसे वह बड़ा भाई मानता था उसका बुरी तरह डांटना वह सहन न कर सका मैनेजर से सिर दर्द का बहाना करके वह सिंह फर फर के रोया इसके बाद जगदीश बाबू उसके दाचियों नहीं रहे वह उनके लिए सिर्फ बोई रह गया વિદ્યાર્થી મિત્રો આપણે ધોરણ છે હિન્દી તેમાં પાઠ આ પાઠના સ્વાધ્યાયના પ્રશ્નો અને જવાબો પૂરા કરીએ છીએ આગળના પાઠના સ્વાધ્યાયના પ્રશ્નો અને જવાબો મેળવવા માટે મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી મળીશું પાઠ સોળની ની અંદર ત્યાં સુધી આવજો